हाल ही में गाम्बिया में एक ऐसा इंसिडेंट हुआ है जिसमें कफ सिरप पीने की वजह से अब तक 70 बच्चों की डेथ हो चुकी है और इन कफ सिरप्स को WHO ने बैन कर दिया है। तो ध्यान रहे, ये किसी के साथ कहीं भी और कभी भी हो सकता है। तो अपने बच्चों को कोई भी कफ सिरप देने से पहले डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन लेना जरूरी है। और अगर किसी कफ सिरप पे लिखा है शेक वेल बिफोर इट्स यूज, दैट मीन्स आपको उसको शेक करके ही पिलाना है, क्योंकि कफ सिरप्स में कुछ ऐसे कंटेमिनेंट्स होते हैं जिनको एक बार लेने से वो बच्चे की सेहत के लिए हानिकारक साबित हो सकते हैं। अगर आप इन कफ सिरप्स के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो आपको पिन कमेंट में YouTube वीडियो का लिंक मिल जाएगा। फॉर मोर सच इन्फॉर्मेटिव कंटेंट प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल।